दोस्तों ये डी डी फ्री डिश का रिसीवर है जिसमें आपको प्रॉब्लम दिख रहा होगा। ये हमारा टीवी तो ऑन है लेकिन इस पर कोई साउंड नहीं है फ्रेंड्स। तो देख सकते हैं ये लीड यहाँ लगा हुआ है और इसको भी जब मैं लगा देता हूँ फिर भी हमारे टीवी पर आवाज़ नहीं सुनाई देता, लेकिन हमारा टीवी पर आवाज़ जो लीड लगा होता है वो ओके है। जैसे ही मैं इसको टच करूँगा तो टीवी पर हमिंग आएगा। तो ये देख सकते हैं जब मैं लीड को टच करता हूं तो हमारे टीवी पर हमिंग की आवाज़ आता है, लेकिन इस रिसीवर से कोई आवाज़ आउट नहीं हो रहा है। तो यही समस्या हमारी इस रिसीवर पर, तो हम इसको सही करना आप लोगों को सिखाएंगे। तो हमारे चैनल पर जुड़े हो फ्रेंड्स, नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर नोटिफिकेशन को ऑन कर दें और वीडियो को एक लाइक ज़रूर कीजिए। तो फ्रेंड्स इसको जल्दी से खोल के आप लोगों को दिखाते हैं कि ये फॉल्ट कहाँ से हो सकता है और आपके सामने इसको रिपेयर करेंगे और आपको सिखाएंगे। तो बने रहिए हमारे वीडियो पर लास्ट तक के देखते रहिए फ्रेंड्स हम रिसीवर को पूरा खोल चुके हैं। यहाँ पर कुछ डस्ट लगा हुआ है फ्रेंड्स, तो हम इसको साफ़ कर लेंगे इस ब्रश के माध्यम से। तो दोस्तों ये देख सकते हैं ये एक मदरबोर्ड है। ये आवाज़ वाला फॉल्ट इस मदरबोर्ड के ख़राब होने से आता है फ्रेंड्स। और ये मदरबोर्ड हमारा लोकल मदरबोर्ड है फ्रेंड्स, जो कि चाइना मदरबोर्ड भी कहते हैं। ये सस्ते में मिल जाता है। तो इस प्रकार के मदरबोर्ड पर ऑडियो और वीडियो वाला फॉल्ट अक्सर देखने को मिलता है फ्रेंड्स। हम 10 साल से काम कर रहे हैं तो ये एक्सपीरियंस है इस मदरबोर्ड पर, ख़ास करके इस प्रकार के समस्या आता है। तो दोस्तों हम इसको रिपेयर करने को बताएंगे और रिपेयर करके देखेंगे कि ये हमारा ठीक होता है कि नहीं। जो होगा आपके सामने होगा फ्रेंड्स। ये मेन आईसी अगर ख़राब होगा तो हम इसके पूरा मदरबोर्ड को ही चेंज कर देंगे, लेकिन अभी हम इसको बनाकर देख रहे हैं कि यहाँ पर समस्या क्या चीज़ का है। तो हमारे वीडियो पर देखिए, पूरा लास्ट तक के बने रहिए। तो दोस्तों हम इस रिसीवर पर कुछ भी काम करने से पहले सप्लाई को चेक करेंगे कि यहाँ पर जो हमारे पावर सप्लाई कनेक्टर से जो सप्लाई बनता है फ्रेंड्स वो बन रहा है कि नहीं। तो मैं इसको पावर पर लगाता हूँ रिसीवर को, उसके बाद आप मल्टीमीटर से चेक कर आप लोगों को दिखाएंगे। तो मैं सबसे पहले इसको पावर दे देता हूँ फ्रेंड्स। तो मैंने इसको पावर दे दिया और यहाँ देख सकते हैं हमारा रिसीवर ऑन हो गया। और हम मल्टीमीटर से चेक करेंगे कि यहाँ पर जो जितना वोल्ट बनना चाहिए था वो बन रहा है कि नहीं। तो फ्रेंड्स मैं एक प्रॉब को ग्राउंड करता हूँ, तो थोड़ा सा आप देखिए। तो ये देख सकते हैं, तो आपको दिख रहा होगा फ्रेंड्स। मैं अच्छे से आपको दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ। तो दोस्तों मैं मल्टीमीटर को 200 के रेंज पर सेट कर चुका हूं और हम अब देखेंगे। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर 3.3 वोल्ट आ रहा है फ्रेंड्स, जो कि ओके है। ये वाला तो ग्राउंड है और यहाँ पर देखते हैं कितना वोल्ट आ रहा है। यहाँ 19 वोल्ट बन रहा है फ्रेंड्स, जो कि ओके है। और यहाँ 23 वोल्ट बन रहा है, ये भी ओके है। और यहाँ पर 5 वोल्ट बनना चाहिए था, ये भी ओके है फ्रेंड्स। यहाँ पर 5 वोल्ट बनता है, लेकिन यहाँ पर वोल्ट तो बन रहा है 3.3, तो यहाँ पर भी ओके है। तो दोस्तों अब हम अगला सप्लाई देखेंगे। यहाँ पर 1.8 की सप्लाई। तो यहाँ पर जो रेगुलेटर लगा है वहाँ पर कितना आता है, तो यहाँ पर देख पा रहे होंगे 1.8 आ रहा है, यहाँ पर 1.9। तो यहाँ ओके है फ्रेंड्स, यहाँ भी सप्लाई ओके है। और यहाँ देख लेते हैं जो हमारा सिग्नल के लिए, जो LMB के लिए सिग्नल बनाता है, वो वहाँ की सप्लाई 18 वोल्ट आ रहा है। तो ये भी हमारा ओके है फ्रेंड्स। तो दोस्तों यहाँ पर हमारे मदरबोर्ड पर तो सारे वोल्ट सही दिखा रहा है। तो अब हम इसको आपको खोल कर दिखाएंगे कि यहाँ पर कोई PF वगैरह, जो छोटे छोटे PF वगैरह है वो शॉर्ट थोड़ी है। तो अभी हम आपके सामने ही इसको रिपेयर करेंगे। बनेगा तो बनाएंगे फ्रेंड्स, नहीं बनेगा तो भी आपको बताएंगे। तो हमारे वीडियो पर प्लीज़ लास्ट तक के बने रहिए और वीडियो को लाइक कीजिए। तो दोस्तों हम मदरबोर्ड को यहाँ से निकाल चुके हैं रिसीवर से। तो ये रहा हमारा मदरबोर्ड फ्रेंड्स, इसको हम अच्छे से साफ़ कर लेंगे। तो फ्रेंड्स हम इस पर देखेंगे कोई हमारा ऊपर से डैमेज थोड़ी दिख रहा है फ्रेंड्स। तो ये हम अच्छे से देखेंगे कि कोई चीज़ यहाँ पर डैमेज थोड़ी है।
पीछे साइड से भी देख लेंगे। तो फ्रेंड्स ये समस्या कहाँ से आ सकता है, तो ये समस्या इस मेन आईसी से आ सकता है फ्रेंड्स। ये मेन आईसी अगर हमारा ख़राब होगा तो भी आवाज़ का दिक्कत करेगा। और यहाँ पर कोई ऑडियो आईसी तो लगा नहीं है, तो देख सकते हैं यहाँ पर एक 4558 आईसी लगा होता है, लेकिन वो नहीं है। ये सीधा मेन प्रोसेसर और सिस्टम दोनों आईसी ये एक ही सब चीज़ दे दिया गया है फ्रेंड्स, इसमें ही सब चीज़ काम होता है। तो ये आईसी अगर ख़राब होगा तो ये कार्ड हमारा रिपेयर नहीं करेंगे, हम इसको नया डाल देंगे। लेकिन हम सबसे पहले इसको ड्राई सोल्ड कर देखेंगे फ्रेंड्स, कहीं यहाँ से आईसी का प्रिंट डीसोल्ड थोड़ी हुआ है। तो इसी चीज़ को हम देखेंगे। उससे पहले हम इसके ऑडियो वाले ट्रैक करेंगे। ऑडियो का जो ट्रैक बना हुआ है वहाँ पर जो कंपोनेंट लगा हुआ है उसको चेक करेंगे, कोई चीज़ लीकेज शॉर्ट या कुछ ख़राब थोड़ी है। तो हम मल्टीमीटर को बाज़ार के रेंज पर रखते हैं फ्रेंड्स, कंटिन्यूटी के रेंज पर। तो कंटिन्यूटी के रेंज पर रखकर हम बारी बारी से सारी चीज़ को चेक करेंगे। कोई चीज़ ब्रेक थोड़ी है, तो यहाँ पर हम देख पा रहे हैं। तो यहाँ पर सही दिखा रहा है फ्रेंड्स, जो कि मैं एक पीएफ को चेक कर रहा हूँ, आपको दिख नहीं रहा होगा। तो फ्रेंड्स हम इसको और अच्छे से ट्रेस करते हैं कि इसका प्रिंट कहाँ कहाँ पर जाता है। तो देखता हूँ मैं। तो दोस्तों यहाँ का जो छोटे छोटे कंपोनेंट बना है वो तो हमें फिज़िकली ठीक लग रहा है, मल्टीमीटर से भी चेक किए हैं तो ठीक नज़र आ रहा है। अब हम इसको रिसीवर पर लगाकर, टीवी पर लगाकर, उसके ऑडियो वीडियो लीड लगाकर इसको प्रेस करेंगे कि आवाज़ कहाँ से ब्रेक हो रहा है फ्रेंड्स। सबसे पहले हमें यही चीज़ चेक करना है। तो हम इसको कनेक्ट करते हैं रिसीवर के साथ। तो आप वीडियो को प्लीज़ पूरा देखिए फ्रेंड्स, मैं इसको रिपेयर कर दूंगा। मुझे अपने आप पर विश्वास है फ्रेंड्स, क्योंकि हम बहुत दिनों से इस प्रकार का काम कर रहे हैं। तो कोई भी चीज़ को हम बनाए बिना छोड़ते नहीं। तो फ्रेंड्स मैं अब रिसीवर को ऑन करता हूं। तो देखिए दोस्तों, मैं यहाँ पर थोड़ा काम करता हूँ, आपको दिखाऊंगा पूरा चीज़। तो दोस्तों इस बोर्ड पर हम ट्रैक करेंगे कि इसका ऑडियो वाला जो प्रिंट है वो कहाँ कहाँ पर जाता है फ्रेंड्स। तो जो हमारा लीड का ये वाइट और ये रेड वाला जो लाल और सफ़ेद का लीड होता है वो हमारा आवाज़ वाला होता है फ्रेंड। तो हम इसको ही ट्रेस करेंगे कि इसका प्रिंट कहाँ कहाँ पर गया हुआ है। तो इसका प्रिंट बहुत बारीक है, तो आपको देखने में परेशानी हो सकता है, लेकिन मैं आपको पूरा दिखाने की फुल कोशिश करूँगा फ्रेंड्स। आप देखिए, तो इतना रखता हूँ, देखिए। तो फ्रेंड्स हम ये वीडियो का एक जो वीडियो वाला ये वाला हिस्सा है उसको हम इस प्रकार से हाथ से टच करेंगे और हम इस प्रकार से टच करके जाएंगे फ्रेंड्स। इस प्रकार से जब हम टच करते हैं तो टीवी पर नॉइज़ की आवाज़ आता है, हमें मतलब हमारा ऑडियो का सिग्नल इधर ही कहीं गया है, इधर से इस प्रकार से पीएफ होता हुआ। ये एक छोटा सा एसएमडी ट्रांजिस्टर लगा हुआ है फ्रेंड्स, जो देख रहे होंगे आप, वहाँ से ये कनेक्ट हुआ है। तो दोस्तों ये ट्रांजिस्टर भी हमारा ख़राब हो सकता है, इस कारण से हमारा आवाज़ नहीं आ रहा होगा। तो हम इस ट्रांजिस्टर को निकालेंगे, उसके बाद डायरेक्ट करेंगे इसको फ्रेंड्स। एक्चुअल में इस ट्रांजिस्टर का काम म्यूट वाला काम है फ्रेंड्स। जब हमारा म्यूट वाला सिस्टम जब रिमोट से दबाते हैं तो आईसी से सिग्नल निकलता है और इस ट्रांजिस्टर के बेस वाले पर जाकर सिग्नल भेजता है, जिससे हमारा आवाज़ म्यूट हो जाता है फ्रेंड्स। यही काम है इस ट्रांजिस्टर को। तो कहीं इसमें म्यूट वाला समस्या आ गया होगा तो हम इस ट्रांजिस्टर को सबसे पहले ओपन करके डायरेक्ट कर देखेंगे कि हमारा आवाज़ फिर आ रहा है कि नहीं। तो मैं जल्दी से हॉट गन मशीन से ये जो हमारा छोटा सा आप ट्रांजिस्टर देख रहे हैं उसको मैं ओपन करता हूं और डायरेक्ट करके देखता हूं। धमका दूँ, पहले मार दूँ।
तो देखिए दोस्तों, हम यहाँ पर एक ट्रांजिस्टर लगा था उसको हम सोल्डरिंग आयरन से तोड़कर अलग कर चुके हैं फ्रेंड्स। अब हमारा ये यहाँ पर कुछ नहीं है, आप देख रहे होंगे यहाँ पर कुछ चीज़ नहीं है। अब इसका सिस्टम कैसे काम करता है तो मैं आपको बताता हूँ। फिर यहाँ पर देख सकते हैं 3 डॉट जैसे आप लोगों को दिख रहा होगा। तो ये हमारा हो गया सीधा यहाँ कनेक्ट हुआ है फ्रेंड्स, जहाँ से हमें टीवी का लीड जहाँ लगता है तो यहीं पर है। और यहाँ से आवाज़ आता है फ्रेंड्स, जो ऑडियो वाला सिग्नल आता है मेन आईसी से यहाँ पर आता है, और म्यूट वाला सिग्नल यहाँ पर आता है। ये देख सकते हैं इस वाले डॉट पर, तो यही चीज़ है। तो अब हम फ्रेंड्स इसको लगाकर देखेंगे, डायरेक्ट करके देखेंगे कि हमारा टीवी पर आवाज़ आएगा कि नहीं। अगर फिर भी से आवाज़ नहीं आ रहा है तो हम एक बार इस आईसी को सोल्डर करके देखेंगे। इसे ड्राई सोल्ड कहीं होगा तो इसको सोल्डरिंग कर देखेंगे। तो दोस्तों मैं लीड को यहाँ पर लगा देता हूँ, टीवी का लीड को। तो देखिए मैंने टीवी के लीड को लगा दिया, और ये सिग्नल वाला थोड़ा ढीला है तो मैं इसको भी अच्छे से कस लेता हूँ फ्रेंड्स। तो हमने पूरा एक कस लिया सिस्टम को, तो मैं दिखा रहा हूँ। तो ये देखिए। तो दोस्तों अब मैं रिसीवर को ऑन करता हूँ, उसके बाद हम देखेंगे कि हमारा टीवी पर कोई आवाज़ आ रहा है कि नहीं। तो मैं टीवी को ऑन करता हूँ, और ये टीवी हमारा ऑन हो गया फ्रेंड्स। आपको मैं दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ। तो ये देख लीजिए, ये हमारा रिसीवर ऑन हो गया, और हम यहाँ पर ऑडियो वीडियो का लीड भी अच्छे से लगाए हुए हैं, और टीवी में भी अच्छे से लगा हुआ है। तो दोस्तों अब हम इसको डायरेक्ट करके देखते हैं। तो दोस्तों मैं इस वाले पिन को तो ये देख सकते हैं दोस्तों, जब मैं इसे चिमटी से डायरेक्ट किया हूँ तो यहाँ पर हमें आवाज़ सुनाई दे रहा है। तो दोस्तों हमारा इससे पता चलता है कि ये यहाँ पर जो ट्रांजिस्टर लगा हुआ था वो हमारा ख़राब था फ्रेंड्स। जब हम चिमटी से इन दोनों पॉइंट को आपस में मिलाते हैं तो हमारा आवाज़ टीवी पर आ रहा है। तो अभी मैं आपको दिखाता हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स, तो यही वाला रिसीवर है। तो मैं मोबाइल को यहाँ से निकालता हूँ। तो देखिए, जब मैं इसको टच करूँगा ये दोनों पॉइंट को, तो आप आवाज़ को सुनेंगे। सबसे पहले मैं आवाज़ को फुल कर लेता हूँ। टीवी पर आप देख रहे होंगे कोई आवाज़ नहीं आ रहा है, जबकि यहाँ पर फुल है फिर भी आवाज़ नहीं आ रहा है। तो आप देखिए, मैं इन दोनों पॉइंटों को टच करता हूँ फ्रेंड्स। आपको मैं अच्छे से दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ कि कौन कौन सा पॉइंट है। तो ये देखिए, ये वाला पॉइंट है और ये वाला पॉइंट, इन दोनों पॉइंट को इस चिमटी से टच करूँगा तो हमारे टीवी पर आवाज़ आने लगेगा। मैं हूँ आपकी फेवरेट आइटम। तो सुना दोस्तों, हम जब इसको टच करते हैं तो टीवी पर आवाज़ आ जाता है। तो यहाँ से हम इसको जंपर कर देखेंगे, या फिर एक नए पुराने मदरबोर्ड से, जो इस प्रकार के पुराने मदरबोर्ड होते हैं वहाँ से ट्रांजिस्टर निकाल कर यहाँ पर लगा देंगे। तो हमारा ये समस्या सही हो जाएगा फ्रेंड्स। जब हम इस दोनों पॉइंटों को टच करते हैं तो टीवी पर आवाज़ आ जाता है। तो देखिए, मैं इसको पहले जंपर लगाकर देखता हूँ कि हमारे टीवी पर सही से आवाज़ आ रहा है कि नहीं। तो मैं जल्दी से जंपर करके दिखाता हूँ। देखिए, ये देख सकते हैं। तो ये देख लीजिए फ्रेंड्स, हम एक लाल तार से दोनों पॉइंट को जंपर किए हैं। अब हम रिसीवर को चालू करेंगे। तो मैं इसको थोड़ा सा टाइट कर लेता हूँ फ्रेंड्स, क्योंकि ये थोड़ा ढीला है तो दिक्कत करता है। तो ये देखिए, मैं रिसीवर को चालू किया हूँ, और यहाँ पर हमारा रिसीवर पर लाइट भी आ गया, देख रहे हैं, और हमारे टीवी पर भी आवाज़ आ रहा है फ्रेंड्स। तो अभी मैं आपको निकाल कर दिखाता हूँ। तो ये देख सकते हैं, ये देखिए फ्रेंड्स, हमारे टीवी से आवाज़ आपको सुनाई दे रहा होगा। तो ये हमारा टीवी से आवाज़ आ गया है, लेकिन ये साउंड बहुत कम है फ्रेंड्स। तो हम इसका भी समाधान आपको बताएंगे।
तो दोस्तों मैं इसके एक बार और आवाज़ को फुल कर देखता हूँ। तो फुल कर देखेंगे तो यहाँ पर आवाज़ तो फुल है, लेकिन आवाज़ हमें ज़्यादा सुनाई नहीं दे रहा है। इतना में काम नहीं चलेगा फ्रेंड्स। तो आप फ्रेंड्स मैं कोई पुराने मदरबोर्ड से, इस प्रकार के मदरबोर्ड से यही वाला इसी पोजीशन के ट्रांजिस्टर निकाल कर यहाँ पर लगाऊंगा और ये फॉल्ट को सॉल्व करूँगा। तो देखिए दोस्तों, मैं बताया था कि हम एक पुराने मदरबोर्ड से ट्रांजिस्टर को निकाल कर लगाएंगे तो हमारे टीवी पर जो धीमी आवाज़ की समस्या था वो हमारा सॉल्व हो जाएगा। तो फ्रेंड्स मैं देखिए ये वाला हमारा सेम मदरबोर्ड है, आप जो देख रहे होंगे ना, ये देख सकते हैं, ये सेम मदरबोर्ड है फ्रेंड्स। ये भी चाइना वाला है, ये भी चाइना वाला है। तो इसके जो हमारा ट्रांजिस्टर जिस पोजीशन पर लगा था उसको मैं दिखाता हूँ। देखिए यहाँ से हम ट्रांजिस्टर को निकाले हैं यहाँ से और यहाँ पर लगाए हुए हैं फ्रेंड्स, ये देख पा रहे होंगे। मैं अभी लाइट फील करता हूँ इस पर, तो ये देख पा रहे हैं यही वो ट्रांजिस्टर है फ्रेंड्स जिसको मैं निकाल कर एक वायर से शॉर्ट किया था। तो हमारा आवाज़ आ चुका था, लेकिन कम आवाज़ आ रहा था। तो हम वही ट्रांजिस्टर को इस प्रकार के स्क्रैप बोर्ड से निकाल कर लगाए हुए हैं फ्रेंड्स। और ये देख सकते हैं वही रिसीवर है और ये टीवी देखिए ये वाला है और ये हमारा हॉट गन है फ्रेंड्स। तो यही इसमें से निकाल कर हम इसको लगाए हैं। तो दोस्तों अब मैं फाइनली इस टीवी को चालू करके आपको दिखाता हूँ और आवाज़ सुनाकर दिखाता हूँ कि हमारा आवाज़ कितना बढ़ गया फ्रेंड्स। तो देखिए मैं यहाँ से इसको ऑन करता हूँ और ये देखिए हमारा टीवी ऑन हो गया फ्रेंड्स। ये देख सकते हैं, ये देख सकते हैं एक अच्छे खासे परिवार को बर्बाद कर दिया उन लोगों ने। देखिए दोस्तों हमारा रिसीवर ऑन है और टीवी पर आवाज़ भी कितना आ रहा है। ये देखिए तो देखा दोस्तों हमने किस प्रकार से इस रिसीवर को पूरा ओके किया, रेडी किया। इसमें जो आवाज़ का दिक्कत था उसको सॉल्व करके आपके सामने हमने दिखाया फ्रेंड्स। यहाँ पर ट्रांजिस्टर ख़राब था। तो इस प्रकार से हमारे इस चैनल पर आपको काम सिखाया जाता है और स्टेप बाय स्टेप आपको बताया जाता है कहाँ क्या होता है और क्या उसका समाधान है। ये सारी चीज़ को आपको दिखाया जाता है फ्रेंड्स। तो ये वीडियो कैसा लगा कमेंट करके बताना और वीडियो को लाइक करना फ्रेंड्स, क्योंकि हमारा मेहनत जो इतना जुड़ा है। और प्लीज़ भाई जो हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं, नए हैं, वो हमारे चैनल पर उसका स्वागत है और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। तो आज के लिए इतना ही बस यार। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। जय हिंद दोस्तों।